मेथी दाना, अजवाइन और कुछ लहसुन की कलियां। जैसे ही सर्दी स्टार्ट हुई, एकांश को भी हल्का सा खांसी और जुकाम हो गया और मेरी टेंशन बढ़ गई। फिर मैंने अपनाया दादी और नानी का पुराना घरेलू नुस्खा। तवे पे थोड़ी सी अजवाइन, लहसुन की कलियां और मेथी दाना को अच्छे से मिक्स कर कर उसे रोस्ट कर लें। थोड़ी देर के लिए उसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें। फिर एक साफ कॉटन के रुमाल में डालकर रबर बैंड की हेल्प से एक छोटी सी पोटली बना लें और ये बन गई है जादुई पोटली। इसे मैंने ले जाकर एकांश के पास रखा। इसकी धीमी धीमी महक से एकांश की बंद नाक भी खुल गई और इसे तुरंत राहत मिली। अगर आप भी न्यू मॉम हो तो इसे ट्राई जरूर करें।